हेलो माय सेल्फ संजय तिवारी, वेलकम टू मैथ्स ऑन ट्रैक। ऑफ द प्रॉब्लम्स टुडे वी विल एट दिस पॉइंट आल्सो एएसटीसी रूल, वेरी इंपॉर्टेंट एएसटीसी। After school to college, there are so many codes. इसको बना सकते हैं। All students take calculus. All students take calculus. After school to college. So this is positive thing. We will talk about the trigonometric expressions today. So क्या होता है ASTC rule? Using ASTC rule, we will try to cover some of the numericals. So look at the ASTC rule. A means after, S means school, T means to, or C means college. So this is ASTC rule. Using ASTC rule, we will take some of the numericals. Now I'm talking, what is ASTC rule? Any plane is divided into four equal parts. So I am talking about this. I will take one numerical also. So I take two perpendicular lines. These two perpendicular lines will divide the plane into how many parts? Four parts. So usko bolte hain four quadrants. What is four quadrants? This is called quadrant one. Q1 maine naam de diya. This is called quadrant 2 and this is called quadrant 3 and this is called quadrant 4. So we have four quadrants. So what is ASTC rule? After school to college. A code jo hai after ka pehla letter jo hai, first letter is A. A means all positive. So here all trigonometric ratios are positive. All positive means sin theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta, all are positive. So A, all positive. Now look at the second word, school. First letter is S. S denotes sin theta. So in second quadrant we have sin and cosec, reciprocal of this. These are positive, these two are positive and rest trigonometric ratios are negative. So all positive first quadrant, here sine and cosec are positive and rest are negative. Now third quadrant, in third quadrant we have tan and cot. Tan reciprocal of tan is cot. These two are positive and rest means other, they are negative. Other expressions or ratios are negative. And last quadrant, what is last quadrant? Fourth quadrant. Fourth quadrant, in fourth quadrant we have cos. What is reciprocal of cos? Sec. So sec, these two are positive and rest are negative. So this is ASTC rule. Very easy to remember. Class 10th mein bhi ye padha hoga. जस्ट मैं इसको यूज करते हुए क्लास 11th के टॉपिक को कवर करने जा रहा हूँ। इन प्रीवियस वीडियो मैंने बताया था ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज को यूज करते हुए हाउ टू प्रूव ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशंस लेफ्ट एंड राइट। तो वी आर टॉकिंग अबाउट एएसटीसी रूल टुडे। अब देखो इसमें और एक चीज आपको ध्यान में रखनी है कि आपको छह रेशियोज जो होता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज या कह सकते हो सिक्स सर्कुलर फंक्शंस या सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, उसके बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो हम लोग एएसटीसी रूल से अब साइन को डिनोट करेंगे। तो इसमें क्या है, क्वाड्रेंट्स को कैसे डिनोट करते हैं, बिकॉज इट इज न्यू फॉर ऑल ऑफ यू। क्वाड्रेंट को केवल नाम मैंने कहा, Q1 मीन्स फर्स्ट क्वाड्रेंट, Q2 मीन्स सेकेंड क्वाड्रेंट, Q3 मीन्स थर्ड क्वाड्रेंट, Q4 मीन्स फोर्थ क्वाड्रेंट। अब क्वाड्रेंट को अगर हम लोग मैथमेटिकल लैंग्वेज में लिखेंगे तो आई एम राइटिंग हियर, ध्यान से देखना, वी हैव Q1 एंड वी हैव Q2
एंड वी हैव क्यू थ्री एंड वी हैव क्यू फोर, चार क्वाड्रेंट है। अब इसको अगर इनइक्वालिटीज में लिखोगे एंगल्स के टर्म में, तो यू शुड नो हाउ टू रिप्रेजेंट क्वाड्रेंट्स। फर्स्ट क्वाड्रेंट इज रिटन एज इफ थीटा इज सम एंगल, तो थीटा इज ग्रेटर देन जीरो एंड लेस देन पाई बाय टू, थीटा ग्रेटर देन जीरो एंड लेस देन पाई बाय टू, देख सकते हो ग्रेटर देन जीरो एंड लेस देन पाई बाय टू के जस्ट पहले रुक जाना। नेक्स्ट क्वाड्रेंट सेकंड वन, सेकंड क्या है, स्टार्ट मैं कर रहा हूं यहां से पाई बाय टू, देख सकते हो पाई बाय टू से कहां जा रहे हैं पाई, सो थीटा इज ग्रेटर देन पाई एंड लेस देन थ्री पाई बाय टू। ओके सेकंड क्वाड्रेंट क्लियर हो गया। थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड देख सकते हो इट स्टार्ट्स, सॉरी यहां पाई कर देना, पाई से पाई बाय टू से पाई कर देना। ओके क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में ले रहा हूं पाई बाय टू टू पाई, सेकंड क्वाड्रेंट फ्रॉम पाई बाय टू टू, इन सेकंड क्वाड्रेंट थीटा इज ग्रेटर देन पाई बाय टू, लुक एट द सेकंड क्वाड्रेंट, देखो पाई बाय टू से ज्यादा बढ़ रहे हैं एंड दिस इज ग्रेटर देन पाई बाय टू एंड लेस देन पाई, सो दिस इज सेकंड क्वाड्रेंट। नाउ लुक एट द थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट को जब कवर करते हो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, बिकॉज आई एम टेकिंग ऑल एंगल्स एज पॉजिटिव, पॉजिटिव एंगल्स होता है तो पॉजिटिव थॉट्स के साथ उसको बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उसको मेजर करते हैं, तो दिस इज कन्वेंशन, सो आई एम टेकिंग पॉजिटिव मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं। तो ये देखो थर्ड क्वाड्रेंट पाई से ज्यादा लेंगे, पाई से आगे बढ़ रहा है और ये कहां तक जा रहा है थ्री पाई बाय टू, सो दिस इज ग्रेटर देन पाई एंड लेस देन थ्री पाई बाय टू। ओके नाउ लुक एट द फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट में जैसे स्टार्ट करोगे तो थ्री पाई बाय टू से ट्रेस कर रहे हो स्टार्ट हो रहा है और ये टू पाई तक जा रहा है, सो दिस इज ग्रेटर देन थ्री पाई बाय टू एंड लेस देन टू पाई। सो वी हैव कवर्ड फोर क्वाड्रेंट्स इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, दिस इज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। बट इफ समबडी सेज यार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको कैसे लिखेंगे, तो यू शुड यूज निगेटिव साइन, दिस इज कन्वेंशन। तो क्लॉकवाइज में मैं सामने लिख देता हूं चारों को क्लॉकवाइज फर्स्ट राउंड में, सो क्लॉकवाइज अगर लोगे तो स्टार्ट मैं करने चाह रहा हूं यहां से, देखो सब लोग जीरो से कहां जाओगे माइनस पाई बाय टू, तो फर्स्ट जो मिलेगा तुम्हें यहां देख सकते हो दिस इज माइनस पाई बाय टू से जीरो, क्योंकि इनइक्वालिटी में लेफ्ट हैंड साइड इज ऑलवेज स्मॉलर नंबर, सो माइनस पाई बाय टू से स्टार्ट कर रहे हो, क्योंकि इसके सेंस में अगर क्लॉकवाइज लेते हो तो दिस इज माइनस पाई बाय टू, तो माइनस पाई बाय टू से जीरो। इनइक्वालिटी इज इंटरवल सेट थ्योरी में आई हैव टॉक्ड अबाउट इनइक्वालिटीज, इंटरवल्स आर सर्टेन टाइप ऑफ इनइक्वालिटीज, लेफ्ट हैंड साइड इनइक्वालिटी का जो नंबर है लेफ्ट मोस्ट दैट मस्ट बी स्मॉलर देन राइट मोस्ट, ये गलती मत करना। से थर्ड क्वाड्रेंट में देखो क्या मिलेगा, वी आर हियर माइनस पाई बाय टू, मैं लिख देता हूं इजी करने के लिए, ये हो जाएगा माइनस पाई, ये हो जाएगा माइनस थ्री पाई बाय टू और ये हो जाएगा माइनस टू पाई, तो ये लिखना है हमें, तो वी हैव दिस इज थीटा इज व्हाट ग्रेटर देन माइनस पाई बिकॉज माइनस पाई इज स्मॉलर नंबर एंड लेस देन माइनस पाई बाय टू। ओके सो दिस इज विच क्वाड्रेंट, दिस इज थर्ड क्वाड्रेंट। नाउ लुक एट द सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड को देखो वी शुड राइट दिस एज थीटा, थीटा देखो क्या है माइनस पाई से यहां तक जा रहे हैं विच इज स्मॉलर, तो माइनस थ्री पाई बाय टू, माइनस थ्री पाई बाय टू से कहां तक जाओगे माइनस पाई, एंड लास्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट वी हैव थीटा, थीटा इज ग्रेटर देन माइनस टू पाई एंड लेस देन माइनस थ्री पाई बाय टू, बिकॉज लेफ्ट हैंड साइड नंबर मस्ट बी मैग्नीट्यूड में लेफ्ट मोस्ट नंबर जो है वो राइट मोस्ट नंबर से क्या होना चाहिए, मैग्नीट्यूड लोगे तब तो इनइक्वालिटी का अलग सेंस हो जाएगा, तो माइनस टू पाई इज लेस देन माइनस थ्री पाई बाय टू,
माइनस थ्री पाई बाई टू इज लेस देन माइनस पाई, नंबर लाइन पे देख सकते हो माइनस पाई इज लेस देन माइनस पाई बाई टू एंड माइनस पाई बाई टू इज लेस देन जीरो. सो आई हैव रिप्रेजेंटेड फोर क्वाड्रेंट्स इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंड इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. ये मैंने क्यों बच्चों बताया, क्योंकि जब न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो तुम्हें क्या है कि उसमें लैंग्वेज में लिखा रहेगा थीटा लाइज इन, ये तो लैंग्वेज हो गया, और इस तरीके का इनइक्वालिटी होगा. तो यू शुड नो हाउ टू रिप्रेजेंट क्वाड्रेंट्स यूजिंग इनइक्वालिटीज. सो दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट. नाउ आई विल टेक वन क्वेश्चन ऑन व्हाट एएसटीसी रूल. एक सिंपल सा एग्जांपल मैं लेने जा रहा हूं एंड वी विल डिस्कस दैट एग्जांपल. सो फर्स्ट क्वेश्चन आई एम थिंकिंग नाउ, फर्स्ट क्वेश्चन ऑन एएसटीसी रूल. इफ साइन एक्स is equal to 12 or 13 and x lies in the second quadrant. Second quadrant I have told you usko kaise inequalities mein represent karte hain. So I am marking second quadrant. This is very important for ignore isko nahi karna, nahi to kya sawal ka answer nahi match karega. Find the value of sec x plus 10x. This is the question. To kaise start karna chahiye, how we should start. सबसे पहले हमें टारगेट करना है कि सेकेंड क्वाड्रेंट, पहला पॉइंट. सेकेंड पॉइंट साइन एक्स इज गिवन, तो वी विल फाइंड कॉस एक्स. कैसे कॉस एक्स फाइंड आउट करोगे, यूजिंग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज. आई हैव टोल्ड अबाउट ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज इन बेंजिंग रिंग ऑल्सो, कैसे उसको अच्छे तरीके से सिंपलेस्ट वे में मेमोराइज करोगे. तो लेट अस स्टार्ट सॉल्यूशन. आई एम टेकिंग वेरी गुड सॉल्यूशन साइन एक्स, सिंस साइन एक्स इज इक्वल टू 12/13. ध्यान से सुनना, साइन एक्स इक्वल टू 12/13, दिस इज गिवन. नाउ वी विल फाइंड कॉस एक्स. सो यूजिंग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी वी कैन राइट कॉस एक्स इज इक्वल टू 1 - sin² x. प्लस माइनस आई हैव रिटेन एट द सेकेंड स्टेप, लेकिन प्लस माइनस दोनों तो यूज नहीं करेंगे, बिकॉज इट इज अ फंक्शन. फंक्शन में एक वैल्यू हमेशा होना चाहिए, किसी पार्टिकुलर एंगल के लिए एक ही वैल्यू होनी चाहिए. सो विच साइन वी शुड टेक, कौन सा लेना चाहिए, प्लस और माइनस. तो इट विल बी डिसाइडेड बाय एक्स. एक्स लाइज इन द सेकेंड क्वाड्रेंट. तो आई एम राइटिंग एक्स लाइज इन सेकेंड क्वाड्रेंट. So if x lies in second quadrant, cos is what? Cos x is negative. मैंने बताया ASTC rule में. So we will therefore we will write cos x is equal to minus sin. I am taking out of plus and minus 1 - sin² x √ के अंदर. अब यहाँ formula रख दोगे. We have minus sin and 1 - sin x, put sin x here. So we have this is 12/13² and using this Pythagoras theorem we will find to 13² = 169, 169 - 144. So we have 25, so this is -5/13. So we have found cos x. Now aapko nikalna kya, what we have to find sec x. So you know that sec x is a reciprocal of cos. In Benzing ring, I have discussed this. यहाँ cos का reciprocal, so cos is here, so this is -13/5. So we have found sec x also. Okay. Now 10x, because 10x is also required. We know that 10x is equal to sin x upon cos x. Very simplest identity. Sin x, you know, क्या है sin x? We have sin x is 12/13 divided by cos x. Cos x is what? -5/13. 13 cancel with each other. We have 12 - 5. So this is -12/5. Okay. Now we are near about the answer. Therefore, final answer. Sec x plus 10x is equal to
So we will add these two. So minus 12 by, I have found 6x minus 13 by 5. Okay, minus 13 by 5. And second term, say 10x. 10x is minus 12 by 5. So adding these two, minus 13 minus 12. So we have, this is minus 25 divided by 5. So these cancel. So we have minus 5. And this is the answer for this numerical. 6x plus 10x is minus 5. Now second question on ASTC rule. What is second question? काफी इजी है. इफ tan theta इज इक्वल टू माइनस 4 बाय 3 नेगेटिव, देन शो दैट sin theta इज 4 बाय 5 और माइनस 4 बाय 5. दिस वी हैव टू शो. तो कैसे स्टार्ट करेंगे? tan theta, अब देखो tan अगर नेगेटिव है तो आई एम स्टार्टिंग, एक सिंपल सा ट्रिक बता रहा हूं. tan theta नेगेटिव कहां कहां हो सकता है? वेयर tan theta इज नेगेटिव? आई हैव टोल्ड यू 10 is negative in which quadrant? तो मैं divide कर देता हूँ, तुरंत सवाल solve हो जाएगा. So this is first quadrant, this is second quadrant, this is third quadrant, and this is fourth quadrant. So we have first, second, third, fourth, fourth quadrant. So 10 theta is negative. Where 10 theta is negative? यहाँ तो all positive है. यहाँ 10 negative हो सकता है, तो 10 मिला ही है. Okay, 10 मिला ही है. टेन यहाँ पॉजिटिव होता है, फिर टेन यहाँ निगेटिव होता है. तो टेन दो जगह निगेटिव होता है, तो वी हैव टू टेक टेन इन विच क्वाड्रेंट्स? क्वाड्रेंट टू एंड क्वाड्रेंट फोर. दो क्वाड्रेंट मैंने मार्क कर दिया, जहां भी टेन थीटा निगेटिव होगा. तो वी हैव टू टेक सेकेंड क्वाड्रेंट एंड वी हैव टू टेक फोर्थ क्वाड्रेंट. ये दो लोगे बच्चों. ओके, नाउ लेट अस स्टार्ट. आपके पास दो सवाल होंगे, दो क्वाड्रेंट में दो आंसर लिखो. टेन थीटा पाइथागोरस थ्योरम से यूज करोगे, फटाफट राइट एंगल ट्रायंगल बनाओगे. मैं यहाँ बोर्ड पे मार्क कर रहा हूँ, एक ट्रायंगल बनाओगे, राइट एंगल ट्रायंगल. ओके, तो राइट एंगल ट्रायंगल में तुम क्या है कि टेन थीटा है, तो वी है टेन थीटा. इसके मैग्नीट्यूड अभी मैग्नीट्यूड के टर्म में लो तो 4/3, तो दिस इज 4 एंड दिस इज 3. पाइथागोरस थ्योरम से व्हाट इज हाइपोटेन्यूज? 5. 3 4 5 का 3 4 का कॉम्बिनेशन क्या होता है? 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू 5 स्क्वायर. तो ये 5 आ गया. अब यहां से तुम क्या करो, tan थीटा का वैल्यू तो दिया ही है, sin थीटा निकालना है. sin थीटा, फ्रॉम हियर यू फाइंड sin थीटा. sin थीटा क्या होता है? p / h. यू हैव स्टडीड इन क्लास 10th. सम पीपल हैव कर्ली ब्राउन हेयर. sin थीटा p / h. P जो है 4, so we have 4 by 5, and we are taking positive sign. क्यों? क्योंकि we are in the second quadrant. Sign बाद में attach करोगे. So first part we have shown. Now look at the fourth quadrant. What is fourth quadrant? Fourth quadrant में you know that sin theta is negative. So, negative होगा तो tan theta आपको दिया गया. पाइथागोरस थ्योरम से मैंने निकाल दिया व्हाट इज sin theta, 4 by 5 इन टर्म्स ऑफ मैग्नीट्यूड. सो हियर इन दिस क्वाड्रेंट वी हैव sin theta इज इक्वल टू 4 by 5 तो रहेगा ही, बट वी हैव टू अटैच sin यूजिंग ASTC रूल. तो क्या sin अटैच करोगे लेटर ऑन? माइनस. तो क्या रूल है इस सवाल का? पाइथागोरस थ्योरम यूज करो. पाइथागोरस थ्योरम से परपेंडिकुलर, बेस एंड हाइपोटेन्यूज, चार तीन चीज निकाल लो. उसके बाद क्या है, यूजिंग एएसटीसी रूल, जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज या फंक्शंस जिस क्वाड्रेंट में यू आर गोइंग टू फाइंड, अटैच द साइन लेटर ऑन. उसके लास्ट में साइन लगा दोगे. सो वी हैव शोन दैट साइन थीटा इज आइदर 4/5 और साइन थीटा इज माइनस 4/5 इन वेरी सिंपलेस्ट. Now look at the next question, question number 3. Now next question, question number 3. I have selected this question to convey some important concept. एक simple सा concept बताने जा रहा हूं. क्या आपके पास square root है? This is very important concept. You must remember this. तो देखो क्या है, मैं इसको solve करूंगा. First
सवाल देखेंगे तो लगे प्रूव दैट स्क्वायर रूट ऑफ 1 माइनस साइन एक्स डिवाइडेड बाय 1 प्लस साइन एक्स दिस इज विद इन स्क्वायर रूट दिस इज इक्वल टू दिस इफ एक्स माइनस पाई बाय 2 से पाई बाय 2 मैंने अभी बताया है ऐसे देखो क्वाड्रेंट बना रहे हैं चार तो माइनस पाई बाय 2 से ये फर्स्ट ये सेकेंड ये थर्ड ये फोर्थ उधर से देखो फ्रंट से तो अगर मैं ऐसे रख देता हूँ पेन को तो वी हैव नीचे आ गया फोर्थ क्वाड्रेंट ये हो गया फर्स्ट दिस इज सेकेंड दिस इज थर्ड माइनस पाई बाय 2 टू पाई बाय 2 तो कौन सा क्वाड्रेंट हो गया माइनस पाई बाय 2 से कहां तक जा रहे हो एक्स इज ग्रेटर देन माइनस पाई बाय 2 एंड लेस देन पाई बाय 2 तो वी आर कवरिंग व्हिच क्वाड्रेंट थर्ड फोर्थ क्वाड्रेंट एंड फर्स्ट क्वाड्रेंट तो आई एम राइटिंग ये लैंग्वेज इनइक्वालिटी कन्वर्ट्स इनटू दिस इज द फोर्थ क्वाड्रेंट and this is represents fourth and first quadrant okay for first quadrant so this is first one say isme bhi dekh lo maine kaha quadrant hai is tarike se ek horizontal line rakh do ye vertical line ab char quadrant hai this is one first quadrant this is second quadrant this is third quadrant this is fourth quadrant to dekho isme kya what is this x greater than pi by 2 तो pi by 2 तो ये होता है अपर साइड में pi by 2 से घूम रहा हूँ और कहाँ तक जा रहा हूँ 3 pi by 2 तक तो कौन सा क्वाड्रेंट ट्रेस कर रहा हूँ क्योंकि पॉजिटिव में दिया गया है सो दिस रिप्रेजेंट्स क्वाड्रेंट सेकेंड और क्वाड्रेंट थर्ड सो ये पहला पार्ट है यू मस्ट टारगेट द क्वाड्रेंट्स अदरवाइज ये पहला टारगेट होगा इसमें कुछ टारगेट्स आपको फिक्स करना है ये फर्स्ट टारगेट नाउ लुक एट द सेकंड टारगेट स्क्वायर रूट के अंदर 1 माइनस साइन एक्स 1 प्लस साइन एक्स तो लेट अस स्टार्ट सॉल्यूशन में लिखने जा रहा हूं व्हाट वी हैव लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ 1 माइनस साइन एक्स डिवाइडेड बाय 1 प्लस साइन एक्स फर्स्ट तुम्हारे माइंड में एज ए स्टूडेंट मुझे भी आता था कि यू मस्ट रेशनलाइज दिस स्क्वायर रूट के अंदर कोशिश करोगे तो वी शुड रेशनलाइज कैसे यहाँ 1 प्लस साइन एक्स है यहाँ 1 माइनस साइन एक्स है तो विद इन ब्रैकेट क्या करोगे 1 माइनस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे विद इन स्क्वायर रूट तो ये हो जाएगा स्क्वायर एंड यहाँ 1 माइनस साइन एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो 1 प्लस साइन एक्स और 1 माइनस साइन एक्स दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स सो दिस इज 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स सो वी गेट देखो स्क्वायर रूट अब देखना ध्यान से तुम्हारे माइंड में नेक्स्ट स्टेप जो आएगा ये काफी इंपॉर्टेंट है आई एम गोइंग टू टेल 1 माइनस साइन एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय कॉस स्क्वायर एक्स बिकॉज 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स क्या होता है कॉस स्क्वायर एक्स अब तुम्हारे माइंड में आएगा स्क्वायर आ गया स्क्वायर रूट है तो फटाफट मैं इसको बाहर कर दूं ये ऑब्वियस है स्टूडेंट के माइंड में आता है लेकिन यू मस्ट टेक केयर ऑफ दिस थिंग क्या स्क्वायर रूट के लिए आज से मॉडुलस साइन यूज करना मॉडुलस पढ़ा होगा लोअर क्लासेस में एब्सोल्यूट वैल्यू वो क्या करता है मॉड के अंदर वर्टिकल लाइन होता है उसके अंदर जो भी नंबर होता है जब वो बाहर जाता है तो उसका मैग्नीट्यूड हम लोग लिखते हैं हमेशा so I will use modulus sign तो use modulus sign for square root use modulus sign for square root you must remember this ये काफी important part है okay यही सवाल का खास point है जो बच्चे को catch करना है और नहीं किया तो he cannot solve otherwise ये confused होगा तो अब मैं मॉडुलस लेने जा रहा हूं जानते हो 1 माइनस साइन एक्स साइन एक्स लोअर क्लासेस में टेंथ में पढ़ा होगा साइन एक्स का मैक्सिमम वैल्यू 1 होता है तो 1 माइनस साइन एक्स मैक्सिमम 1 है साइन एक्स 1 या 1 से कम होगा तो 1 माइनस साइन एक्स पॉजिटिव होगा तो मॉडुलस से जब बाहर करेंगे तो ये आई कैन राइट 1 माइनस साइन एक्स क्योंकि स्क्वायर रूट लेना है तो वी हैव टू टेक मॉडुलस साइन ऑब्वियस है फर्स्ट फिक्स कर लो कि मैं आज के बाद स्क्वायर रूट से बाहर किसी एक्सप्रेशन को करूंगा तो आई विल यूज मॉडुलस साइन स्क्वायर रूट मॉडुलस साइन सो 1 माइनस साइन एक्स पॉजिटिव है डिवाइडेड बाय और ये लिखना पड़ेगा मुझे मॉड कॉस एक्स फॉर द टाइम बीइंग ओके यहां तक क्लियर हो गया
मॉडुलस को रिमूव करोगे लोअर क्लासेस में पढ़ाओगे। मॉडुलस क्या करता है, मॉड के अंदर जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन या वैल्यूज या नंबर्स होता है जब मॉड से बाहर जाता है तो उसको पॉजिटिव बनाते हैं। तो कॉस एक्स, व्हाट इज कॉस एक्स, कॉस एक्स के बारे में देख लो, वी हैव क्वाड्रेंट मैंने डिसाइड कर दिया है। तो वी हैव, अगर मैं लेता हूं वी टेक दी फर्स्ट वन, इफ आई टेक एक्स, एक्स मैं लेता हूं माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, इसका मीनिंग क्या है, हम लोग कौन सा क्वाड्रेंट ले रहे हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट एंड फोर्थ क्वाड्रेंट। फर्स्ट एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में जानते हो कॉस क्या होता है, इन दिस क्वाड्रेंट कॉस इज पॉजिटिव, कॉस एक्स पॉजिटिव होता है। तो पॉजिटिव होगा तो ये बाहर कर दोगे मोड से, सो वी हैव वन माइनस साइन एक्स डिवाइडेड बाय कॉस एक्स, ये हो गया फर्स्ट पार्ट। ओके, नाउ कम टू द सेकेंड पार्ट, अगर मैं लेता हूं नेक्स्ट क्वाड्रेंट, इफ एक्स इज ग्रेटर देन पाई बाय टू एंड लेस देन थ्री पाई बाय टू, ओके, तो ये हो गया तुम्हें कौन सा क्वाड्रेंट, सेकेंड थर्ड, सेकेंड एंड थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव। सो वी विल राइट दिस एज वन माइनस साइन एक्स डिवाइडेड बाय माइनस कॉस एक्स, वाई, बिकॉज कॉस एक्स इज in this quadrant, cos x is what, cos x is negative, so we are near about the final answer. अब देखो क्या है, इसको simplify करोगे, इसको जब simplify करोगे तो 1 by cos x क्या होता है, मैं यहां लिखने जा रहा हूं here final answer, simplifying this, इसको मैं simplify करने जा रहा हूं कैसे, तब तो हम लोग को केवल बस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का फॉर्मूले लगाना है। वन बाय कॉस एक्स क्या मिलेगा, वन बाय कॉस एक्स क्या मिलेगा, सेक एक्स एंड साइन एक्स बाय कॉस एक्स, तो माइनस टेन एक्स। तो फर्स्ट पार्ट वी हैव कवर्ड, सेकेंड वन बाय माइनस कॉस एक्स, तो वी हैव दिस इज माइनस सेक एक्स, और माइनस माइनस प्लस, सो वी हैव टेन एक्स। सो फर्स्ट पार्ट वी हैव प्रूव्ड, ये प्रूव करना था इन फर्स्ट पार्ट एंड दिस इज सेकेंड पार्ट। तो कॉस एक्स पॉजिटिव निगेटिव जहां होगा, वी हैव सिंप्लीफाइड द मॉडुलस साइन यूजिंग द क्वाड्रेंट रूल और एएसटीसी रूल। तो दो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन एएसटीसी रूल एंड ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, वेरी सिंपल क्वेश्चन, इफ साइन थीटा प्लस कॉसेक थीटा इज इक्वल टू टू, देन प्रूव साइन का पावर एन थीटा प्लस कॉसेक टू द पावर एन थीटा इज इक्वल टू टू इफ एन बिलोंग्स टू जेड, कैपिटल जेड इंटीजर्स, आई हैव टॉक्ड अबाउट दीज इन सेट थ्योरी, वीडियो देखोगे यूट्यूब पे मैथ्स ऑन ट्रैक का, तो यू विल फाइंड दिस टाइप ऑफ एन बिलोंग्स टू जेड, जेड मीन्स कैपिटल जेड मीन्स सेट ऑफ इंटीजर्स, एंड थीटा is greater than 0 and less than pi by 2, theta is in first quadrant, this is theta lies in first quadrant, so this says that theta first quadrant. कैसे start करोगे, तो हमें कुछ एक equation type का दिया है और इसमें sin cosec दोनों involved है, तो we should start like this, पहले तो mind में आना चाहिए कि मैं इसको simplify कर देता हूँ, तो given sin theta plus cosec theta is equal to 2, it is given, so we will write sin theta is simplified, cosec theta ko kya likh sakte ho, 1 by sin theta, so we can write this as 1 by sin theta is equal to 2, sin theta isse multiply ho gaya, simplify karoge to sin theta into sin theta, sin square theta, this sin theta goes to this side, 2 sin theta comes this side, so we have this is minus 2 sin theta and plus 1 equal to 0. इसको मैंने simplify किया, nothing else, simplify करो, एक side में इसको transfer कर दो. Now we have, this is perfect square, sin theta minus 1 whole square is equal to 1, so we have this is equal to, sorry, sin theta minus 1 is equal to 0, so we get sin theta minus 1 is equal to 0, क्योंकि square अगर 0 होता है तो that quantity must be 0 in terms of real number,
So we have this is sine theta is equal to 1. So this is important part. We have got sine theta equal to 1. Agar sine theta 1 hai, to cosec theta kya hoga? Reciprocal of sine theta. So we have cosec theta, which is reciprocal of sine theta. So this is also 1. So these two are 1. Therefore, we can say any power of sine theta n plus cosec ka power n theta, any power n, n is some integer, it is given in the numerical, and theta is in first quadrant, to positive, all positive, sine bhi positive wahan hai, to no problem. So we have this is 1 to the power n, and this is also 1 to the power n. So we have this is 1 plus 1, and we have this is 2. So we have proved this. मैं इसको मॉडिफाई कर देता हूं. अगर आपको दिया जाए सवाल में साइन का पावर 2020 थीटा, 2020 प्रॉब्लम, साइन का पावर 2020 थीटा, कोसेक का पावर 2020 थीटा, तो ये 2 होगा. किसी भी ईयर में जाओगे एंड कोई ईयर लोगे, इट इज ऑलवेज 2. आई हैव मॉडिफाइड दिस न्यूमेरिकल. आई थिंक यू मस्ट हैव लाइक द वीडियो. कीप वॉचिंग द यूट्यूब video of maths on track Bokaro. In next video I will talk about what is maximum value range domain of all 6 trigonometric ratios or 6 trigonometric functions. Usme kuch aapko main maxima, minima, range, domain, period, I will talk about these things. So keep watching the video. Thank you.